यार एक सेकंड के लिए सब कुछ साइड में रख दो और ऑनेस्टली अपने आप से एक सवाल पूछो। क्या तुम्हें कभी ऐसा लगता है कि तुम मेहनत तो बहुत कर रहे हो लेकिन लाइफ आगे बढ़ ही नहीं रही? रोज सुबह उठना, काम पर जाना, पूरा दिन थक जाना और रात को बेड पर लेटकर सोचना बस थोड़ा और कमा लूं सब ठीक हो जाएगा। अगर हाँ, तो ट्रस्ट मी तुम अकेला नहीं हो। और इसी फीलिंग को समझने के लिए एक बुक है जो पिछले कई सालों से लोगों की सोच हिला रही है, रिच डैड पुअर डैड बाय रॉबर्ट कियोसाकी। और ये बुक पैसों से ज्यादा तुम्हारी सोच को चैलेंज करती है। रॉबर्ट कियोसाकी की लाइफ में दो फादर जैसी फिगर्स थीं, एक उनके रियल फादर जिनको वो पुअर डैड कहते हैं और दूसरे उनके बेस्ट फ्रेंड के फादर जिनको वो रिच डैड कहते हैं। पुअर डैड हाईली एजुकेटेड थे, अच्छी डिग्री, गवर्नमेंट जॉब, स्टेबल इनकम और सोसाइटी में रिस्पेक्ट थी। उनका सिंपल फॉर्मूला था, अच्छी पढ़ाई करो, सिक्योर जॉब लो और लाइफ सेफ रहेगी। ये वही सोच है जो हम सब ने बचपन से सुनी है और जो हमें रिस्क से बचाना सिखाती है। रिच डैड बिल्कुल अलग सोच रखते थे। उन्होंने ज्यादा पढ़ाई नहीं की थी लेकिन उन्हें पैसा कैसे काम करता है ये अच्छे से पता था। वो कहते थे कि जॉब सिक्योरिटी एक इल्यूजन है और असली पावर पैसों को समझने में है। उनका मानना था कि तुम पैसों के लिए काम मत करो बल्कि पैसों को अपने लिए काम करना सिखाओ। ये बात सुनने में अजीब लगती है क्योंकि स्कूल में हमें कभी ऐसा नहीं सिखाया जाता। पुअर डैड अक्सर कहते थे आई कांट अफोर्ड दिस, और यहीं पर सोच रुक जाती थी, दिमाग बंद हो जाता था। जबकि रिच डैड हमेशा पूछते थे हाउ कैन आई अफोर्ड दिस। ये एक छोटा सा डिफरेंस है लेकिन इसी से माइंडसेट बदलता है। पहला सेंटेंस प्रॉब्लम को एंड कर देता है और दूसरा सोल्यूशन ढूंढने पर मजबूर करता है। बुक ये समझाती है कि ज्यादातर लोग पैसों के लिए डर और लालच के चक्कर में काम करते हैं। बिल्स का डर, फ्यूचर का डर और सैलरी आते ही खर्च करने का लालच। और फिर सालों तक वही रैट रेस चलती रहती है, बिना सोचे समझे, बिना रुक कर ये पूछे कि कोई और रास्ता भी हो सकता है या नहीं। रिच डैड का एक सबसे इंपॉर्टेंट लेसन है फाइनेंशियल लिटरेसी, मतलब पैसा कैसे आता है, कैसे जाता है और कैसे बढ़ता है। एसेट और लायबिलिटी का डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। एसेट वो होता है जो तुम्हारी जेब में पैसा डाले और लायबिलिटी वो होती है जो तुम्हारी जेब से पैसा निकाले। प्रॉब्लम ये है कि लोग घर और गाड़ी को एसेट समझ लेते हैं जबकि वो अक्सर लायबिलिटी होती हैं। बुक ये भी बताती है कि सिर्फ जॉब पर डिपेंड रहना डेंजरस हो सकता है। जॉब इनकम देती है लेकिन वेल्थ नहीं। असली वेल्थ तब बनती है जब तुम अपना एसेट कॉलम बनाना शुरू करते हो, जैसे बिजनेस, स्टॉक्स या कोई और सोर्स जो तुम्हारे बिना भी ग्रो करे। रिच डैड कहते थे अपना काम बनाओ, सिर्फ बॉस के लिए काम मत करो। एक और इंपॉर्टेंट बात जो बुक सिखाती है वो है टैक्स और सिस्टम को समझना। आम एम्प्लॉई पहले कमाता है, फिर टैक्स देता है और जो बचता है वो खर्च करता है, जबकि रिच लोग पहले इन्वेस्ट करते हैं, एसेट्स बनाते हैं और फिर टैक्स देते हैं। सिस्टम को समझना चीटिंग नहीं बल्कि इंटेलिजेंस है। बुक ये भी कहती है कि अमीर लोग पैसा सिर्फ बचाते नहीं बल्कि बनाते हैं। वो रिस्क लेने से डरते नहीं, फेलियर को लेसन समझते हैं और अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते हैं। रियल वर्ल्ड में सिर्फ स्मार्ट लोग नहीं जीतते बल्कि ब्रेव लोग जीतते हैं। आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट लेसन ये है कि सिर्फ पैसों के लिए काम मत करो बल्कि सीखने के लिए काम करो। सेल्स, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन और लीडरशिप जैसे स्किल्स सबसे वैल्यूएबल एसेट्स होते हैं। जब तुम्हारा दिमाग स्ट्रांग होता है तो पैसा खुद पीछे आता है। रिच डैड पुअर डैड का फाइनल मैसेज ये है कि अमीर और गरीब के बीच सबसे बड़ा डिफरेंस पैसा नहीं बल्कि माइंडसेट होता है। जब तक तुम्हारी सोच नहीं बदलेगी तब तक इनकम बदलने से भी लाइफ नहीं बदलेगी। और जिस दिन तुम पैसों को एक सिस्टम की तरह समझ लोगे उस दिन तुम रैट रेस से बाहर निकलने लगोगे। इस बुक का एक और गहरा मैसेज ये है कि ज्यादातर लोग अपॉर्चुनिटीज इसलिए मिस कर देते हैं क्योंकि उन्हें डर लगता है। डर फेल होने का, डर पैसे डूब जाने का, डर लोग क्या कहेंगे का। रिच डैड कहते हैं कि रिस्क से भागना गरीबी को इनवाइट करना है। अमीर लोग भी डरते हैं लेकिन फर्क सिर्फ इतना होता है कि वो डर को डिसीजन लेने से पहले कंट्रोल करते हैं, जबकि आम लोग डर को अपनी लाइफ कंट्रोल करने देते हैं। रिच डैड पुअर डैड ये भी समझाती है कि सिर्फ हार्ड वर्क काफ़ी नहीं होता, स्मार्ट वर्क और फाइनेंशियल इंटेलिजेंस ज़रूरी होती है। अगर हार्ड वर्क ही सब कुछ होता तो मजदूर सबसे अमीर होते। पैसा उनके पास जाता है जो सिस्टम को समझते हैं, जो जानते हैं कि पैसा का फ्लो कैसे होता है और कैसे उसे अपने फेवर में किया जा सकता है। बुक हमें ये भी सिखाती है कि अमीर लोग पहले खुद को पे करते हैं, मतलब जैसे ही पैसा आता है वो पहले इन्वेस्टमेंट और एसेट्स के लिए पैसा निकालते हैं और बाद में एक्सपेंसेस एडजस्ट करते हैं, जबकि आम लोग पहले खर्च करते हैं और जो बचता है उसे बचाने की कोशिश करते हैं। इसी वजह से ज़्यादातर लोग जिंदगी भर स्ट्रगल में रहते हैं।
एक इम्पॉर्टेंट लेसन ये भी है कि क्राउड को फॉलो करना हमेशा सही नहीं होता। जब मार्केट गिरती है और लोग डर के मारे भागते हैं, तब अमीर लोग अपॉर्चुनिटीज ढूंढते हैं। जब सब लोग सेफ खेल रहे होते हैं, तब अमीर लोग सीख रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं और तैयारी कर रहे होते हैं। रिच डैड पुअर डैड हमें एनकरेज करती है कि हम फाइनेंशियल एजुकेशन को सीरियसली लें, बुक्स पढ़ें, इन्वेस्टमेंट समझें, गलतियां करें और उनसे सीखें, क्योंकि स्कूल की एजुकेशन सिर्फ जॉब के लिए तैयार करती है, लाइफ के लिए नहीं, पैसों के लिए नहीं। आखिर में बुक का मैसेज बहुत सिंपल है। अमीर बनना कोई मैजिक नहीं है और ना ही लक का खेल है। ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है जो सही सोच, सही हैबिट्स और सही डिसीजन से बनता है। अगर तुम आज अपनी सोच बदलना शुरू कर देते हो, तो धीरे धीरे तुम्हारी फाइनेंशियल रियलिटी भी बदलने लगती है। रिच डैड पुअर डैड हमें ये याद दिलाती है कि तुम अपने पास्ट के प्रिजनर नहीं हो, तुम अपने फ्यूचर के आर्किटेक्ट हो। चाहे तुम कहीं से भी स्टार्ट कर रहे हो, अगर तुम सीखने के लिए रेडी हो और एक्शन लेने के लिए तैयार हो, तो रैट रेस से बाहर निकलना पॉसिबल है। बस एक चीज जरूरी है, अपनी सोच बदलने की हिम्मत। तो दोस्त, अगर हम पूरी रिच डैड पुअर डैड की बात एक लाइन में समझें, तो ये बुक हमें यही सिखाती है कि जिंदगी भर मेहनत करना प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है बिना सोचे समझे वही गलत पैटर्न रिपीट करते रहना। जब तक हम पैसों को सिर्फ सैलरी, जॉब और सिक्योरिटी के थ्रू देखते रहेंगे, तब तक हम रैट रेस में ही फंसे रहेंगे। लेकिन जिस दिन हम पैसों को एक सिस्टम की तरह समझना शुरू कर देते हैं, एसेट्स बनाना सीख लेते हैं और अपनी सोच को डर से ऊपर उठा लेते हैं, उस दिन धीरे धीरे फाइनेंशियल फ्रीडम की तरफ बढ़ना पॉसिबल हो जाता है। ये जर्नी ओवरनाइट नहीं होती। मिस्टेक्स होंगी, कंफ्यूजन होगा, कभी खुद पर डाउट भी आएगा। लेकिन याद रखो, अमीर और गरीब के बीच असली फर्क लक का नहीं होता, फर्क होता है डेली डिसीजंस का। जो लोग सीखना बंद कर देते हैं, वो वहीं अटक जाते हैं, और जो सीखते रहते हैं, वही आगे बढ़ते रहते हैं। अगर तुम यहां तक सुन रहे हो, इसका मतलब तुम सिर्फ सरवाइव नहीं करना चाहते, तुम कुछ और चाहते हो। तुम अपनी लाइफ का कंट्रोल वापस लेना चाहते हो। और अगर तुम सच में अपनी सोच, अपना माइंडसेट और अपनी फाइनेंशियल लाइफ बदलना चाहते हो, तो यही मत रुकना। इस चैनल को सब्सक्राइब